नमस्कार दोस्तों मैं भगवान दास स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है CSC केंद्र 099 में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम यूपी पुलिस एग्ज़ाम को लेकर के। दोस्तों जिसने भी एग्ज़ाम यूपी पुलिस का फॉर्म अप्लाई किया था उन कैंडिडेट के लिए एक अच्छी खबर है कि भाई उन्होंने जिन कैंडिडेट का टेस्ट भी क्लियर हो गया, अब उनका टाइपिंग टेस्ट के लिए शेड्यूल जारी कर दिया गया है। और आप अपना शेड्यूल देखने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप अपना शेड्यूल देख सकते हो कि आपका शेड्यूल कब का है और आपको एग्ज़ाम देने के लिए कब जाना है, किस तारीख को जाना है। ठीक है, तो दोस्तों ये अपडेट था। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।